फाइनली गाइस हम सब यहाँ पे आ चुके हैं। देखिए मंदिर में, सीता माँ का मंदिर में, जो कि नेपाल में पड़ता है। यहाँ पे हम सब आ चुके हैं। देखिए तो देखिए गाइस माहौल है अंदर थी वो चंदन चंदन रे बैग ले आओ एगो संतोष ले ले अंदर के फोटो ले आओ ना हे बिरू Hey.